अस्सलाम वालेकुम गाइस, आप कश्मीरी ब्लॉग दिखाएंगे क्या क्या सब्जियां यहाँ। ये हमारी खेती की सब्जी है, हरी मिर्च लाई, तो ये टमाटर। अच्छी लगे लाइक करना, सब्सक्राइब करना। जिसको खाना है हमारी खेती की सब्जी कमेंट में ज़रूर बताएं, हम घर भेजेंगे। हरी मिर्च भी और टमाटर भी। देखो टमाटर, ये हरी मिर्च बहुत सारी उगती हैं, मैंने थोड़ी सी लाई। लाइक